हाय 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 भाई, गाड़ी के अंदर बैठकर गाड़ी को वॉश कराने के मजे कुछ और हैं भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू ब्रांड न्यू व्लॉग। ओ भाई, ये हो क्या रहा है भाई मेरे साथ? ओ यार मुझे व्लॉग बनाने दो भाई। ओ भाई, ओ तेरी खैर। ओ कैसे आप लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? मैं हूं राजा जैन और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल राजा जैन वर्ल्ड। चलो जी, चलो भाई, चलो भाई, जोर लगा के हैया, चलो भाई। ओ भाई पीछे देख लेना भाई। भाई गाड़ी पीछे जा रही है। चलो भाई, आने दो। चल भाई, सामने अंकल जी कह रहे हैं भाई गाड़ी को इधर ले आओ और यहाँ पर ये गाड़ी को सुखाएंगे। मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी सर्विस होके कैसी लग रही है बाहर से। भाई गाड़ी हो, बंदा हो, कुछ भी हो, नहाने के बाद, साफ सुथरा होने के बाद कैसे खूबसूरत लगता है। अब देखो जी गाड़ी की लुक, पहले भी आपने देखी थी। हाय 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 हाय, माशाल्लाह। कैसे? वेलकम बैक भाई। हम पंप से निकल चुके हैं और अभी जो है हम जा रहे हैं मॉडल टाउन की तरफ। और इस टाइम हम मौजूद हैं मुल्तान के एक बहुत ही बिजी रोड के ऊपर, जो कि आज आगे बिजी नहीं है, बिल्कुल खाली खाली नज़र आ रहा है। तो जुम्मे वाले दिन इसकी ट्रैफिक ज़रा कम होती है, इसलिए। हालांकि यहाँ से आप स्पीड में जा ही नहीं सकते 80 की स्पीड में या 60 पर। यहाँ पर भाई ये 40 वाला रोड होता है, ये चेक करें, ठीक है। बीच में मेट्रो चलती है और इधर से भाई राज साहब खुद चलते हैं, ठीक है जी। तो आपने मेरी वीडियो के साथ ही रहना है। इस व्लॉग का एंड इधर बिल्कुल नहीं होगा। इस व्लॉग का एंड इस तरह है कि ये व्लॉग चलता रहेगा, जैसे स्टार्ट हुआ है ये रात को, इसी तरह भाई जो दिन में शुरू होता है वो रात को खत्म होता है। जो व्लॉग रात को शुरू हुआ है फिर रात को खत्म हो जाए, फिर व्लॉग का फायदा क्या है भाई? इसीलिए जफर भाई को कह रहा हूँ भाई, ये व्लॉग आज बंद नहीं हो सकता। यहाँ से मुड़े हम सीधा सीधा चलो। तो ये वाला व्लॉग जो है ये रात को स्टार्ट हुआ भाई, दिन में ही खत्म हो गई है। इंशाल्लाह सुबह खत्म करेंगे इसको, और बेहतरीन सी चाय के साथ, बेहतरीन नाश्ते के साथ। और अभी भी खाना खाना है, तो अगर अच्छा खाना खाएंगे हम तो आपको दिखाएंगे। अगर वही दिन में वही दाल ढाबा शाबा होगा मेरा, तो फिर मैं व्लॉग में नहीं दिखाऊंगा भाई। भाई मर जाना है, वो कहते ना सरेकी दी मिसाल है भाई, डेढ़ा कील के टुरने। आए सर, आए आए, हमारा व्लॉग बन रहा है और सारा चौक पे ये सारी आवाम मुझे देख रही है कि भाई ये देखो वीडियो पे लगे हुए हैं लोग। वीडियो पे नहीं लगे हुए, दौरान ड्राइविंग मोबाइल यूज कर रहे हैं। हाँ, दौरान ड्राइविंग मोबाइल यूज कर रहे हैं। क्या करें, वीडियो की बात नहीं कर रहे आपसे। तो आप मोबाइल पकड़ लो। वो देखो मामे भी देख रहे हैं भाई हमें। भाई मामे लोग देख रहे थे अभी, ये ट्रैफिक वाले, ठीक है। नहीं तो हमारा चलान उन्होंने काट देना था अगर मेरा मोबाइल देख लेते। ये तो मैंने जल्दी जल्दी छुपा लिया था और बंद भी कर दी थी वीडियो। ये देखें जी, फ्रूट लगे हुए हैं जबरदस्त। रेडियो को ऊपर चढ़ा दिया उन्होंने, इसके फुटपाथ के ऊपर। ऐसे होना चाहिए, रोड के ऊपर नहीं होनी चाहिए रेडियो शेडियां भाई। भाई एक गुड न्यूज है आप लोगों के लिए। गुड न्यूज भी सुबह दूं या अभी दे दूं आप लोगों को? भाई गुड न्यूज ये है कि संडे वाले दिन जैन भाई था, आपको भी बात बता रहा था, गुड न्यूज, वो आपको जफर साहब बताएंगे मेरे भाई। बताओ भाई। पहले भी रिश्ता मेरी तरफ से हुआ था। हाँ जी। लेकिन वो कामयाब नहीं हुआ। फिर मैं वो खुशखबरी, पहले भाई एक जगह हम रिश्ता देखने नहीं गए थे बल्कि लेने गए थे और मिल गया था, लेकिन वो कामयाब नहीं हुआ था। फिर वो जो है वो जाहिर है हमारा नसीब नहीं था। तो इस बार भी फिर से हम जा रहे हैं रिश्ता देखने के लिए। रिश्ता देखने के लिए जा रहे हैं, लेकिन ये खुशखबरी मेरे मुंह से कहलवाना चाह रहे हैं। अल्लाह खैर ही करे। तो चुप कर बे भाई, मैं खुद बताता हूँ आपको। मेरा रिश्ता देखने जा रहे हैं, अल्लाह करे इस बार जो है वो हाँ हो जाए, खैर हो जाए। और इंशाल्लाह खैर से जब हम देख कर आएंगे ना, संडे वाले दिन जाना है। और भाई संडे को शाम को इंशाल्लाह व्लॉग मैंने बना देना है और उसमें खुशखबरी की खबर सुना देनी है कि रिश्ता पक्का हो गया भाई। इंशाल्लाह इंशाल्लाह भाई। ये बातें बढ़ती जा रही हैं, फिर वो घर की बातें घर में जानी चाहिए, तो बाहर निकल रही हैं। तो मैं बाय बाय कर रहा हूँ, सुबह मिलते हैं सुबह सुबह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हय्यु या कय्यूम
भाई सुबह सुबह ऑफिस आ चुके हैं और ऑफिस को ओपन किया है। ओपन करके अभी हम जा रहे हैं बाहर मॉडल टाउन। शाह साहब द ग्रेट, गुड मॉर्निंग सर। मॉर्निंग जी एवरीवन, गुड मॉर्निंग। एवरीवन चैलेंज ना। भाई 9 बजे ऐसी धूप निकली है जैसे पूरे 1:30 या 2 बजे निकली हो, और 2 बजे वाली गर्मी की तरह फुल गर्मी हो गई। गाड़ी नहीं है जी, शाह साहब के कज़न की कोई जो है ना किसी की कज़न के ससुर की डेथ हो गई थी, तो वो गाड़ी ले गए हैं। तो नहीं तो आप देखते होते अक्सर हम जो है ना लाल गाड़ी पे जा रहे होते हैं। आज जो है हम लाल बाइक पे जा रहे हैं और कोई मज़ा आ रहा है भाई, बड़ा ज़बरदस्त हवा लग रही है। ये देखें जी, ये मेट्रो का लास्ट स्टॉप है। यहाँ पर सारी मेट्रो इकट्ठी हो जाती हैं। ये नज़र आ रही है आपको? ये नज़र आ रही है आपको? अच्छा आ रही है, भी आ रही है। और ये पहला स्टॉप है, इधर से आखिरी स्टॉप भी यही है, पहला स्टॉप भी यही है। मसलन बड़ी खूबसूरत गाड़ी है भाई। दिल क्यों ये मेरा शोर करे। भाई जैसा कि मैंने आप सब लोगों को कहा था कि जो व्लॉग रात को स्टार्ट होगा ना जी, उसका जो एंड है वो दिन में होगा। तो आज के व्लॉग का जो है तो वो इधर ही एंड होता है। और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नए कंटेंट के साथ इंशाअल्लाह। और तब तक के लिए अपने भाई राजा जैन को इजाज़त दें। अपना ख्याल रखें, खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़।